बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे और मेरी अल्लाह से दुआ है आप जहाँ रहे खुश रहें आबाद रहें आमीन। मैं हूँ राजा दुशान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल राजा का। अगर आप इस चैनल पर नए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल वाले आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि फ्यूचर में मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँच सके। शुरू करते हैं आज का व्लॉग। तो मैं इस टाइम मौजूद हूँ साउथ अफ्रीका के शहर एनीमान में। यहाँ मैं एक फार्म पे हैं जी ईद के लिए बकरे लेने, क्योंकि कल यहाँ पे ईद कुर्बान है और हमने बकरे तकरीबन पसंद कर लिए हैं। एक बकरा ये फार्म पे हम पकड़ रहे हैं, अभी इसकी टांगें बांधेंगे और गाड़ी में लोड करेंगे इसको। बहुत प्यारा है ये, मेरे भाई का है जी माशाल्लाह, ये भी बहुत प्यारा है। तुसान केड़ा है? अच्छा वो तुसान है। ये हमारे एक दोस्त हैं जी अरसलान भाई, ये उनका है। ये फार्म है जी, देखें बहुत सारे बकरे हैं और भी। यहाँ पे इन्होंने मुर्गियाँ भी रखी हैं। देखें जी साउथ अफ्रीका में देसी अंडे भी मिल जाते हैं। हम इनसे पूछेंगे, अभी इनके पास अंडे अगर हैं तो हम इनसे ले लेंगे। ये अभी हमने 3 पकड़े हैं, ये हमने 7 बकरे लेने हैं। फिर हम इनकी टांगे वगैरह बांध कर इनको गाड़ी में लोड करेंगे। या बैटरी क्या लगना नाराज हो गया। देखें ये स्विमिंग पूल बना हुआ है, ये टंकी है पानी। अच्छा ये भी साथ एक और फार्म है। यहाँ पे इसी तरह फार्म बने हुए हैं जी साउथ अफ्रीका में। कौ फैला है कि सेवन ले ये जी हमने साथ लिए हैं जी। 3 हमारे हैं और बाकी 4 जो हमारे दोस्तों के हैं। ये इंशाल्लाह हम इनकी कुर्बानी कल करेंगे। ये देखें काले बांध रहे हैं। में बेले बैठे हैं जिन्हें making your movies, eh? See, I'm gonna upload on YouTube channel. है कि ना मठा आठा? हाँ है ना मठा आठा निक सी बात। Movie के I'm not. Isha. Hey, not. ये तकरीबन सारे जो दुम्बे हैं उन्होंने बांध दिए है। ये देखें, ये भी हम इनको गाड़ी में लोड करेंगे। गाड़ी में लोड हो रही है, अभी 2 आ गए, अभी 5 और बाकी हैं। ये साइड पे देखें जी, इधर कुत्ते भी हैं जी 5-6। ये सारा फार्म मडाला स्ट्रॉन्ग, मडाला स्ट्रॉन्ग, मडाला होल्ड लाइक ए बेबी है।
ये एक और आ गया जी माशाल्लाह, और पे आ रहा है ये। अभी 4 हो गए, अभी 3 बाकी हैं जी, 3 और हमने लोड करने हैं। ये देखें जी 2। ये जी अभी आखिरी 7 पूरे लोड हो गए। अभी इसको होगा इलाज। अभी इसके ऊपर जो डालेंगे हम नेट डालेंगे। Pull that side. Pull. Hold this camera. ये देखिए बड़े आराम से बैठे हुए हैं अभी सारे। अभी लोड हो गए। अभी हम इनसे कैश स्लिप लेंगे, पैसे दिए हमको। This dog, you not time is closed. Get them open. No. No. ये देखें Hey, what is that? They also is big sheep, eh? Very big one. Who's this one? अभी लोड होगी, ये देखें जी। अभी हम इनको पैसे देंगे, उनसे स्लिप लेंगे, कैश Oh, स्लिप। पैसे वो ले दे दीजिए। गाड़ी में लोड हो गए। ये मेरे भाई हैं जी, बड़े भाइयों की तरह है जी, वाजिद भाई। तो इन्होंने भी बकरे लिए, अल्हम्दुलिल्लाह हमने बकरे ले लिए। कल इनको ज़बह करेंगे ये हमारे इंशाल्लाह साथ आएंगे। इंशाल्लाह। तो मैंने सोचा कि उन अपने भाई को भी ज़रा व्लॉग में ले आऊँ। बहुत शुक्रिया जी। वाजिद भाई काम रहा है भाई, बहुत अच्छा हो गया माशाल्लाह, इंशाल्लाह इंशाल्लाह। सब भाइयों को ईद मुबारक है जी। हमारी तरफ से जी सब लोगों को जी, जितने भी व्यूअर्स हैं उनको एडवांस ईद मुबारक। बाकी इंशाल्लाह जी हम ईद का भी व्लॉग बनाएंगे, कुर्बानी वगैरह करके वो भी दिखाएंगे आपको। ये अभी सारा फार्म है जी, बहुत खूबसूरत फार्म है जी साउथ अफ्रीका में। बहुत ही अच्छी आबोहवा है। ये जी साउथ अफ्रीका का शहर है जी, फ्री स्टेट में इसका सूबा है। वहाँ पे ये शहर है हनीमान। तो हनीमान में एक फार्म पे हम बकरे लेने आए थे। बकरे तो पहले हमने पसंद कर लिए थे, लेट आए थे इसलिए हमने व्लॉग नहीं बनाया, रात का आप लोगों को दिखा। तो अब इंशाल्लाह हम घर की तरफ जाएंगे जी। तो बाकी हमको रास्ते भी जी हम जा रहे हैं जी, अभी कन्फर्म अभी हम जा रहे हैं। सब डील हो गए, हमारे पैसे वगैरह दे दिए हैं, लोड हो गए हैं। अभी हम जाएंगे जी घर। ये देखिए हम गाड़ी में बैठ गए हैं।
Keep going. ये देखें ये साउथ अफ्रीका की पतंग है ये। ये वेलकम होटल है। वेलकम इन पुराना होटल है जी, वेलकम जो बंद हो गया। अभी हम आगे जी घर वापस, बस थोड़ा सा और सफ़र है, हम घर पहुँच जाए। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम बकरे घर लेके आ गए हैं, आप देख सकते हैं। अब इंशाल्लाह हम इनको कल कुर्बान करेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को आज का व्लॉग पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में नई वीडियो के साथ। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। तब तक अल्लाह हाफिज़।